Great morning, students. In the previous video, we have completed our exercise 35. Today, we will start exercise 36. Okay? Exercise 36 is based on fraction of fraction. Means, we have given two fractions. Exercise 36, question number 1. 1 by 2 of 1 by 3. Means, fraction of fraction. And we know that the meaning of is multiplication. We have done this in chapter number 5, Bodomo's rule. B means bracket, O stands for of, D division, M multiplication, A addition, and S subtraction. In that exercise, of means multiplication. This is of means multiplication. We can write it as 1 by 2 multiply 1 by 3. Numerator multiplied with numerator, denominator multiplied with denominator. So the answer is 1 multiply 1 is 1 and 2 multiply 3 is 6. So the answer is 1 by 6. Okay, students. Next one, question number 4. Question number 4 is 3 by 7 of 14 by 15. Here also the same procedure, of means multiplication. This is 3 by 7 multiply 14 by 15. 15 cancels with 3 and 14 cancels with 7. 3 5s are 15, 7 2s are 14. The answer is 2 by 5. Okay, students, clear hai? Next one, we will solve question number 6. In question number 6, we have given up proper fraction and second one is a mixed fraction. Okay, students, the question number 6 is 2 by 5 of 1 and 9 by 16. 2 by 5 as it is, of means multiplication, and we will change this mixed fraction into improper fraction. 16 multiply 1 plus 9 upon 16. This is 2 by 5 multiply 16 multiply 1, 16. 16 plus 9 is 25 by 16. 2 8s are 16 and 5 5s are 25. Answer is 5 upon 8. Okay, students, clear hai? Next one, question number 8. Question number 8, we have given 3 by 4 of 56. Means 3 by 4 of 56. It can be written as 3 by 4 multiply 56. 4, 4 ones are 4 and 4 fours are 16. Answer is 14 threes are 42. Okay, students, answer is 42. Next question, question number 11. Question number 11, we have given 9 by 13 of 78. 9 by 13 of 78. It means 9 by 13 multiplied with 78. 13 6 are 78, 9 6 are 54. Okay, 54 is the answer of question number 11. Now come to question number 13. Question number 13 is a statement sum. A bag can hold 96 kg sugar. How much sugar is there in the bag when it is 5 by 8 full? Okay, students, क्या कह रहा है कि एक बैग है शुगर का, उसमें कितनी शुगर आती है? 96 kg शुगर आती है. अगर वो पूरा बैग ना भरा जाए, पूरे की बजाय 5 by 8 times भरा जाए, तो वो पूछ रहे हैं कि उसमें कितनी शुगर आएगी. तो टोटल शुगर जो है 96, उसी का तो 5 by 8 पार्ट है. दैट मीन्स वी कैन से 5 by 8 ऑफ 96. ऑफ मीन्स मल्टीप्लीकेशन, तो 5 by 8 को हमें किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा? 96 से. ओके स्टूडेंट, सो द स्टेटमेंट इज क्वांटिटी ऑफ शुगर इन वन बैग. Quantity of sugar in one bag. It is 96 kg. And they are saying quantity of sugar if bag is 5 by 8 times. Means quantity of sugar
when bag is 5 by 8 times full. और जो ये 5 by 8 टाइम्स है ये किसका है, इसी का, जब हमें टोटल हमें गिवन है उसी का तो हमें निकालना है। अगर हमें कुछ चीज़ पता ही नहीं होगी तो किसका 5 by 8 निकालेंगे, जो टोटल गिवन है उसी का 5 by 8 मीन्स 5 by 8 टाइम्स फुल। फुल कितना है 96, इट कैन बी रिटन एज 5 by 8 ऑफ 96 और यू कैन राइट इट एज 5 by 8 मल्टीप्लाई 96। 8 ones are 8, 8 twos are 16. Answer is 60 kg. Okay, students, is it clear? Next one is question number 14. A test was given to a class of 42 students. If 6 by 7 of these students passed, then how many failed? ठीक है, वो क्या कह रहे हैं, एक क्लास में 42 स्टूडेंट्स हैं टोटल, अगर उसमें से 6 by 7 पास हुए हैं, मतलब जो टोटल स्टूडेंट्स हैं उन्हीं में से तो 6 by 7 पास हुए हैं, तो वो पूछ रहा है फेल कितने हुए हैं। ठीक है, तो क्या करेंगे, 42 का 6 by 7th पार्ट निकालेंगे पहले। क्वेश्चन नंबर 14, टोटल स्टूडेंट्स, पास्ड स्टूडेंट सिक्स बाय सेवन ऑफ 42, दैट मीन्स 6 by 7 मल्टीप्लाइड विद 42, 7 6 ना, दिस इज 36। ओके, सो पास स्टूडेंट कितने हैं हमारे पास, 36। वो पूछ रहा है फेल्ड कितने, टोटल स्टूडेंट 42 थे उसमें से पास हुए 36, तो दैट मीन्स फेल्ड कितने होंगे, टोटल स्टूडेंट्स में से अगर पास स्टूडेंट माइनस कर दें तो फेल स्टूडेंट आ जाएंगे हमारे पास, 42 माइनस 36 इट इज 6। ओके स्टूडेंट्स, क्लियर हैं। नेक्स्ट वन इज क्वेश्चन नंबर 15, देयर आर 140 मेंबर्स ऑफ अ कमेटी, इन अ मीटिंग 3/4 ऑफ द मेंबर्स वर प्रेजेंट, हाउ मेनी मेंबर्स वर एब्सेंट। ओके, क्या कह रहे हैं, कमेटी है 140 मेंबर्स की, उसमें से एक मीटिंग हुई और मीटिंग में 3/4 प्रेजेंट थे, टोटल मेंबर्स का 3/4 थे, तो टोटल मेंबर्स हमारे पास कितने हैं, 140 का 3/4 मींस मल्टीप्लीकेशन और इसका 3/4, 4 से इसको करेंगे तो कितना आएगा, 4 threes are और 4 fives are, इट इज 105। तो 105 मेंबर्स मीटिंग में प्रेजेंट थे, तो एब्सेंट कितने थे, टोटल 140 में से 105 को माइनस कर देंगे तो आंसर आएगा 35। दैट मीन्स 35 जो मेंबर्स थे वो क्या थे, एब्सेंट थे। ओके स्टूडेंट्स, क्लियर हैं। नेक्स्ट वन, क्वेश्चन नंबर 16, मोनाज स्कूल इज 6 kilometers अवे फ्रॉम हर हाउस, शी कवर्स 2/3 ऑफ डिस्टेंस इन अ रिक्शो, ड्यू टू सम फॉल्ट इन रिक्शो शी हैड टू कवर द रिमेनिंग डिस्टेंस ऑन फुट, हाउ फार डिड शी वॉक। ओके, वो क्या कह रहे हैं कि जो मोना है वो उसका स्कूल घर से कितनी दूर है, 6 kilometers दूर है, और वो रिक्शो से स्कूल में जाती है, जो 2/3 डिस्टेंस है वो उसने रिक्शो से कवर किया है, टोटल डिस्टेंस कितनी थी 6, तो 2/3 किसका है, 2/3 ऑफ 6, दैट मीन्स 2/3, दिस इज क्वेश्चन नंबर 16। 2/3 ऑफ 6 मीन्स 2/3 मल्टीप्लाई 6, 3 twos are, दिस इज 4। तो यहाँ से क्या कह सकते हैं, जो 4 kilometer डिस्टेंस है वो उसने रिक्शों से कवर करी है, उसके बाद बची कितने डिस्टेंस, टोटल 6 थी, 6 में से 4 उसने रिक्शों से कवर की, बची 2 kilometer, 6 minus 4 2। तो वो यही पूछ रहा है कि जो बची हुई डिस्टेंस है जो उसने पैदल कवर करी ऐसे चल के वो कितनी है, तो 6 में से 4 माइनस किया 2, तो 2 kilometer वो डिस्टेंस है जो वो पैदल चल के गई है। ओके स्टूडेंट्स, क्लियर हैं। नेक्स्ट वन इज क्वेश्चन नंबर 17, कैपेसिटी ऑफ अ पार्किंग लॉट इज दैट ऑफ 84 कार्स। ठीक है, एक पार्किंग प्लेस है जहां पर 84 कार ही पार्क हो सकती हैं, एक पर्टिकुलर टाइम पे 3/4 ऑफ कार लॉट इज ऑक्यूपाइड, मींस एक कोई भी पर्टिकुलर टाइम है उस टाइम पे उस पार्किंग प्लेस में कितनी कारें खड़ी हैं, 3/4, मींस किसका 3/4, 84 का,
3/4 of 84, or you can say 3/4 multiply 84. ये इससे कैंसिल होगा 4 से, 4 टूज और 4 वन्स आर 21, 3 साइज 63. दैट मीन्स उस पर्टिकुलर टाइम पे कितनी कार प्रेजेंट थी वहाँ, 63 कार्स प्रेजेंट थी. हाउ मैनी मोर कार्स कैन बी पार्क एट दैट टाइम. ठीक है, उस टाइम पे 63 कार पार्क थी और वो पूछ रहा है कि और कितनी ज़्यादा कार वहाँ पार्क हो सकती थी. टोटल हमारे पास 84 था, 63 प्रेजेंट थी, तो 84 में से 63 माइनस करेंगे तो 4 में से 3 गया 1, 8 में से 6 गया 2, तो 21 और कार हैं जो वहाँ हम पार्क कर सकते हैं. ठीक है, उस पर्टिकुलर टाइम पे वहाँ कितनी कार और पार्क हो सकती थी, 21 कार और पार्क हो सकती थी. नेक्स्ट वन इज क्वेश्चन नंबर 18. 3/8 ऑफ पॉपुलेशन ऑफ अ विलेज कंसिस्ट ऑफ वुमेन. इफ 2/3 ऑफ वुमेन ऑफ दैट विलेज आर इलिटरेट, वट फ्रैक्शन द पॉपुलेशन इन दैट विलेज कंसिस्ट ऑफ इलिटरेट वुमेन. ठीक है, क्या कह रहे हैं, एक विलेज में 2/3/8 पार्ट क्या है, वुमेन इलिटरेट हैं, वुमेन प्रेजेंट हैं टोटल. ठीक है, तो क्या करेंगे, नंबर ऑफ वुमेन्स इन प्लेस क्या है, 3/8, टोटल जितनी पॉपुलेशन है उसका 3/8 वुमेन है विलेज में, और उस 3/8 का 2/3 पार्ट विलेज में जो वुमेन है वो क्या है, इलिटरेट है. तो वो पूछ रहा है फ्रैक्शन क्या होगी. सो इट कैन बी रिटन एज क्वेश्चन नंबर 18 इज किसका 2/3 है, 3/8 का, 2/3 ऑफ 3/8. 2/3 ऑफ मीन्स मल्टीप्लीकेशन, दिस इज 3/8, 3 कैंसिल्स विद 3 एंड 2/4 is 8, सो द आंसर इज 1/4. तो 1/4 जो पार्ट है पूरे विलेज का वुमेन का वो क्या है, इलिटरेट, मीन्स वो क्या है, अनपढ़ है. ओके स्टूडेंट्स, क्लियर हैं, इन सब की जो स्टेटमेंट्स है वो आप लोगों को PDF में मिल जाएगी. ओके स्टूडेंट्स, दिस इज द लास्ट क्वेश्चन ऑफ द एक्सरसाइज. That's all for today. Thank you and have a nice day.